मॉर्निंग है। नहीं हटो ना, आप देखोगी रोटी खाओगी क्या? फिर मॉर्निंग एवरीवन। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। सेइंग अनम्यूट मी। Sonali, Sonali, if you have that problem, I have not muted anyone. So if you have that problem, unjoin and then rejoin. That will be okay. Sometimes it happens. Let's start the class. So today we will do rational decision. Unmute me, Bhaskar. Bhaskar, I have not muted anyone. So in that case, you please unjoin and then you rejoin. Is it okay now, Sonali? Class के हाँ बोलो बोलो बोलो। मैम previous class Good morning मैम। recording वो upload नहीं हुई है YouTube पे। हाँ वो recording का कुछ error था, upload नहीं हुई, आज कर दूँगी। क्या वो चाहिए क्या उसका link? मैम किसी previous class में कुछ कुछ समझ नहीं आया था, सोचा फिर देख लूँगा फिर। हाँ ठीक है, आज upload कर देंगे। रात तक मैं upload ऑडियो नहीं आ रहा है भास्कर। भास्कर यू अनजॉइन एंड देन यू रीजॉइन एंड देन यू सी इफ यू हैव द सेम प्रॉब्लम। हैज ही जॉइंड भास्कर? भास्कर इज इट ओके नाउ? Okay, I hope. Okay, now. Let's start. Okay. Today in this class, we will start with rational decision making model. In the previous class, you understood the difference between programmed and non-programmed instructions, decision. Let's do a quick revision. Let's do a quick revision of this new chapter. First, tell me what is decision making and when do we do decision making? Anyone? I'll ask all of. Okay, sir. Akriti. Ma'am, then there are more than two or more alternatives for a decision to make. More than one, because even if it is more than one, you need to make a decision of choosing between the two. Okay, good. And the rest of you who have kept the videos off, it's not that you're not present in the class. I'll ask question and if you don't answer, I'll remove you from the class. Okay. So now tell me, does decision making impact only the organization? Decision making by the managers, does it impact only the organization or does it have some impact on the personal career growth of the manager also? It's impact on the both, ma'am. Okay. It's impact on the both organization as well as on personal life. Personal careers, because of when we just take the four decisions like for organizations, it's also direct for the care growth of that organization. But when we just take the wrong decisions, it also impact on our career growth, like that we also lost
our personal aspect in favor of the organization CEO. We lost our growth in the careers, and we also lost a many prospectus view in favor of growth. Okay. That's it, ma'am. And if we make right decisions in our life ka matlab hai ki in our life of career, then we are eligible for higher promotion, better job, better career opportunities, more development in your personal life. Is it right? Yes, ma'am. Okay. Then I also told you in the last class we started that there are two kinds of decisions. One is programmed decision and the other one is non-programmed decision. What is the difference between the two? Krishna Kumar, you please answer. आप क्लास में थे ना अभी जब हम बोल रहे थे तो why you asking it again? ना मैम. अच्छा चलो ठीक है कोई बात नहीं. What is the difference between programmed and non-programmed decision? Yes ma'am, I can explain. इसको मैम हम लोग प्रोग्राम तरीके से जैसे डेली हम wait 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 I have asked Krishna wait बोलो. लास्ट क्लास में थे तो आप कृष्णा वर यू प्रेजेंट इन द लास्ट क्लास? यस मैम. तो ऐसे कैसे क्लास आगे बढ़ेगा? आगे चलते जाओगे और पीछे फॉर्मेट मारते जाओगे तो आगे तो समझ में आएगा नहीं. और अभी तो आप लोग का एग्जाम है जिसमें कि लगभग पूरा सिलेबस है तो ऑल यू कैन गेन फ्रॉम द करंट क्लासेस इट विल ऑल बी हेल्पफुल टू यू. हम आपको पहले ही बता दिए कोई भी कंपटीशन का एग्जाम देंगे आप प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट बिजनेस कम्युनिकेशन और आपका स्पेशलाइजेशन ये तीनों एकदम मेन सब्जेक्ट है इससे कहीं स्केप नहीं है. ठीक है तो पे अटेंशन इन क्लास. एनीवन एल्स? अनुराग कैन यू आंसर दिस क्वेश्चन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोग्राम्ड एंड नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजन? प्रोग्राम आर रिपीटेटिव एंड नॉन प्रोग्राम आर नॉन रिपीटेटिव. ठीक है. So, Satyam, you had problem in, you said that something you did not understand in the last class. This was all the revision. Isse zyada kuch nahi hua tha, thoda elaborate hua tha ye. This is the programmed and this we were talking about programmed and non-programmed decision. Programmed decision waise hote hain jo ki past mein decision liye ja chuke hain. So we have reference, we have cut and dried isko bola jata hai ki aapko pata hai ki ye repetitive cheeze hain. जैसे तुम्हारे घर में तुम्हारे घर में राशन खत्म होता होगा तो ये एक प्रोग्राम डिसीजन है. तुमको पता है कि अभी दाल खत्म हो रही है तो दाल लाना है, अभी चावल खत्म हो रहा है तो चावल लाना है. यू नो बहुत ज्यादा इसमें सोचने विचारने ब्रेनस्टॉर्मिंग और तुम्हारे इंट्यूशन की जरूरत नहीं है, राइट? लेकिन जब तुमको घर खरीदना है तो तुमको शायद बहुत ज्यादा सोचने विचारने की जरूरत है. ये एक नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजन है. Similarly, when we talk in reference to the organization, programmed decision making is something which is recurring, which is repetitive, something which is happening frequently in the organization. And therefore, since it has happened a number of times, since it happens in a recurrent manner, so what happens is that you have a reference to look forward to. आपको पता है कि इसको कैसे सॉल्व किया जाता है, आपको पता है कि ये प्रॉब्लम आने से कैसे इसका क्या डिसीजन लेने से क्या आउटकम आएगा. फॉर एग्जाम्पल लीव पॉलिसी इन योर ऑर्गेनाइजेशन. आप ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, आपकी जो लीव की पॉलिसी है छुट्टी लेने का, अब ये सब कुछ डिफाइंड है बाय अ पॉलिसी ऑफ एचआर कि अभी तुम्हारा पेड लीव्स कितना है, अनपेड लीव्स कितना है, सिक लीव्स कितना है, प्रिविलेज लीव्स कितना है, या फॉर दैट मैटर अर्नड लीव कितना है, ओके, कैजुअल लीव्स कितना है, और तुम्हारे लीव में कोई प्रॉब्लम है, किस लीव को किसके साथ अटैच करना है, ये सारी चीजें एक पॉलिसी के तहत फिक्स्ड है. तो ये बार बार होती है और बार बार इसको उसी रेफरेंस पे गाइडेंस मिलता है. लेकिन मर्जर्स एंड एक्विजिशन करना है, तुम्हारी कंपनी को किसी और कंपनी के साथ मर्ज करना है, इसका स्ट्रैटेजिक व्यू पॉइंट, इसका स्ट्रैटेजिक रिपरकशन क्या हो सकता है,
आप किसी और कंपनी से वोडाफोन और आइडिया मर्ज की, तो ऐसा नहीं है कि रातों रात मन हो गया तो मर्ज कर लिया, राइट? देयर हैव बीन अ वेरी वेरी देयर मस्ट हैव बीन अ वेरी वेरी स्ट्रैटेजिक व्यू पॉइंट रिगार्डिंग दिस स्टेप. बहुत पहले से ये सोचा जा रहा होगा कि हम लॉस में जा रहे हैं, हम अगर यू नो इफ वी मर्ज दैट विल बी बेटर फॉर बोथ ऑफ आवर कंपनीज प्रॉफिट. उसके बाद जो आप जब दो ऑर्गेनाइजेशन मर्ज करती है तो उसके अंदर का ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर भी चेंज होता है. एक्सक्यूज मी मैम, हां बस कर लो, वो किस किस पॉइंट पे रखता होगा मैम, ये कुछ हो सकता है? आई डिड नॉट गेट योर क्वेश्चन, प्लीज एलैबोरेट. मतलब मान लीजिए किसी को कंपनी अगर मर्ज हो रहा है मैम, तो किस किस पॉइंट पे वो नोट करता होगा कि हां इस पॉइंट पे, या कोई स्पेसिफिक पॉइंट होगा क्या मैम? बिल्कुल स्पेसिफिक पॉइंट होगा, और ये तो डिपेंड करेगा कि ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि हर ऑर्गेनाइजेशन का गोल अलग अलग होता है, राइट? हर ऑर्गेनाइजेशन का गोल अलग अलग होता है. जैसे रिलायंस, अभी रिलायंस ने जितने भी फील्ड में डाइवर्सिफाई किया वो एक अलग ऑर्गेनाइजेशन गोल के साथ डाइवर्सिफाई किया होगा. अभी वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में इट इज ट्राइंग गोइंग टू ट्राई इट्स हैंड, तो दैट वुड कम विद अनदर स्ट्रेटेजिक व्यू पॉइंट. बहुत कुछ होता है, तो ये तो डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी कि वो प्रॉफिट मेकिंग है, वो मैन पावर का फिर कैसे रिस्ट्रक्चरिंग करना है ऑर्गेनाइजेशन में, इसका इम्पैक्ट भी होता है. सपोज करो कि वोडाफोन में मिडिल मैनेजमेंट में 50 मैनेजर्स काम कर रहे हैं, सपोज आइडिया में भी 40 लोग कर रहे हैं, तो 90 मैनेजर्स की जरूरत होगी क्या जब कंपनी एक हो जाएगी? Probably no. Okay, then there has to be a restructuring. There has to be, where should the rest manpower be deployed? Should it be followed by a job cut or not? बहुत सारी चीजें होती हैं इसके साथ में. You just understand. Place पे जहाँ पे network होगा वहाँ पे तो manager का जरूरत तो होगा ही. होता है पर repeat में नहीं होता है. जैसे cost cutting करने के लिए भी organization जॉब्स कट करती है या रीडिप्लॉय करती है, ठीक है? जैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर एक मशीन है जो 20 लोगों को रिप्लेस करता है, तो वो सारे 20 लोगों को हटा नहीं दिया जाता है, लेकिन उनको रीडिप्लॉय किया जाता है, रीडिजाइन किया जाता है वर्क. अमेज़न और बिग बाजार के साथ जो कोलैबोरेट हुआ मैम, उसमें भी तो उसमें कैसे कट करेगा जॉब उसका? ये इंटरनल पॉलिसी है, ये इंटरनल स्ट्रेटजी है किसी ऑर्गेनाइजेशन का. अनलेस कि वो बाहर करते हैं, वी कैन नॉट डिस्कस ऑन दैट. वो करेगा, क्या करेगा, जब कर लेगा तब मे बी विल बी इन पोजीशन टू डिस्कस, नॉट राइट नाउ. ठीक है, जैसे ग्लोबलाइजेशन से क्या हुआ, जॉब्स बढ़ी कि घटी? जॉब्स घटी, ठीक है. ग्लोबलाइजेशन लेड टू जॉब्स कट, बट देखो ये डिपेंड भी करता है कि मैनेजमेंट किसी नेशन का क्या. जैसे जापानीज कंपनी जो भी होती है ना, दे आर नॉट क्विक एट फायरिंग, दे हैव दिस प्रिंसिपल ऑफ मेकिंग अ लाइफ टाइम एम्प्लॉयमेंट विद देयर एम्प्लॉयज. तो वो जनरली आप नहीं देखेंगे कि जापानीज कंपनी में फायर कर दिया गया, लेकिन दिस इज वेरी कॉमन विद अमेरिकन कंपनीज. अमेरिकन्स आर वेरी क्विक एट फायरिंग. Okay, if they do not need you, there are more chances of someone getting fired at American company if they are not much used to it, rather than a Japanese company. So, ये सब top management की philosophy पे भी depend करता है. Okay, they will rather redesign the work for you to maintain your employment. Okay, so मतलब मैं हम लोग को Japanese company में काम करना चाहिए? Not actually, competitive बन जाओ ज़्यादा. कॉम्पिटेंट बनो, इतने यूजफुल बनो, ये भी तो एक पॉइंट है इसमें. एंड देयर आर सो मेनी अमेरिकन एमएनसीज, राइट? तो कमिंग बैक टू आवर पॉइंट, प्रोग्राम वी डिस्कस प्रोग्रामड एंड नॉन प्रोग्राम डिसीजंस. सो सिंस इट इज प्रोग्रामड एंड द आउटकम इज मोस्टली प्रिडिक्टेड, सो लोअर लेवल मैनेजर्स एंड मिडिल लेवल मैनेजर्स कैन टेक दीज डिसीजंस, व्हाइल वी रेस्ट द नॉन प्रोग्राम डिसीजंस ओनली विद द टॉप लेवल मैनेजमेंट. Okay. Now, today we are going to start a decision-making model, which is the rational decision-making model. Give the heading. Right up. Rational decision-making model.
रैशनल मतलब क्या होता है? धारणा मैम. नहीं मैम, लॉजिकल. हाँ, रैशनल का मतलब होता है लॉजिकल. मतलब अगर हम ये कहते हैं कि दिस पर्सन इज वेरी रैशनल, द टॉप मैनेजमेंट ऑफ दिस कंपनी इज वेरी रैशनल, व्हिच मींस दैट द टॉप मैनेजमेंट कैन डिफरेंशिएट इफिशिएंटली बिटवीन व्हाट्स राइट एंड व्हाट्स रॉन्ग. इवन इफ वी यू नो rate a person as rational, we say that rational aadmi, yani sahi aur galat ke beech mein difference samajhta hai. Rational decision making model ka matlab yahi hai ki sahi galat ki pehchan karke and a logical sequence follows for making any decision. Aur iske alawa bhi do aur model hain jo aapko padhne hain. And in those two models, जैसे जैसे हम rational से आगे बढ़ेंगे, we will find कि इस model, इन models में ऐसा है कि it becomes less and less rational. As we proceed towards the other models, we will find that it becomes less and less rational. So let's start with rational decision making model. The rational decision making model says that decision making is a rational process. ये मॉडल ये बिलीव करती है कि डिसीजन मेकिंग इज अ रैशनल प्रोसेस, व्हिच मींस दैट इट फॉलोज अ लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स फॉर अराइविंग एट द डिसीजन. डिसीजन यानी डिसीजन किस लिए देना है, जिसमें दो तीन ऑल्टरनेटिव हो और उसमें आपको रिजल्ट देना है. सो डिसीजन मेकिंग का मतलब यू पुट एन एंड टू द प्रॉब्लम, यू टुक अ डिसीजन एंड यू पुट एन एंड टू द प्रॉब्लम. नाउ since it is a logical sequence as is said by the rational decision making model, so it follows certain steps. It the decision making in this model proceeds in step by step. You write down the step. thoda dheere dheere slow. Okay. Slowly. Okay. Fine. So write down the first step, rational decision making model. The first step is identifying the problem. Identifying the problem. You write down the steps first and then we will discuss it one by one. The second is generating alternatives or solutions. Generating alternatives or solution. Third, selecting a solution or alternative. Selecting a solution or alternative. Fourth, implementing and evaluating the solution. Implementing and evaluating the solution. देखो, I will tell you one. हाँ बोलो आदित्य. मैं फिर से रिपीट कर देंगे क्या पॉइंट वन से, क्योंकि मेरा थोड़ा नेटवर्क के कारण छूट गया था. ठीक है, कोई बात नहीं. Identifying the problem, first step. Okay. Second, generating alternatives or solutions. Done. Third, selecting alternatives or solution. Selecting alternative or solution. Fourth, implementing and evaluating the solution. ठीक है, देखो क्योंकि तुम्हारा PGDM कोर्स का सिलेबस ज्यादा होता है, या किसी भी PG कोर्स का सिलेबस ज्यादा होता है, किसी भी PG कोर्स का,
तो ऐसा होता है कि बहुत सारा मॉडल, बहुत सारा थ्योरी, बहुत सारा प्रिंसिपल्स वगैरह याद करना होता है. सो आई विल गिव यू वन ट्रिक विथ विच आई स्टडी. हम जैसे पढ़े तुम लोग को बताते हैं कि जब भी आप आंसर्स याद करें किसी भी मॉडल का, प्रिंसिपल का या एल्टन मायो के एक्सपेरिमेंट याद करें, यू राइट डाउन द पॉइंट्स फर्स्ट. उसको इलैबोरेट मत करो उसके साथ, उसके सामने इलैबोरेट कर करके याद मत करो, सिर्फ पॉइंट याद रखो. पॉइंट याद रखो और जो उसका इलैबोरेट है, जो उसको डिटेल करके डिटेलिंग है उस पॉइंट की, उसको पढ़ लो अच्छे से. पढ़ो उसको, बाद में लिखो, किसी और जगह पे लिखो और फिर उसको पॉइंट्स के साथ रिलेट करो. यू कैन नॉट रिमेम्बर दिस लार्ज मॉडल लाइक दिस. आप लाइन बाय लाइन किसी मॉडल, प्रिंसिपल, थ्योरी को याद नहीं रख सकते हैं. आप सिर्फ उसका कॉन्सेप्ट याद रख सकेंगे. इतना सारा कुछ होता है याद रखने के लिए. यू कैन नॉट मग अप दिस पेपर, राइट? एंड दैट इज नाउ नॉट हाउ हायर स्टडीज आर डन. आप आंसर भूल जाएंगे फिर. लेकिन बुलेट पॉइंट्स में अगर लिखोगे, उसको मार्क करोगे, अपनी राइटिंग में लिखोगे, नोट्स अपनी राइटिंग में बनाए रहता है, तो वो दैट यू विल कीप रिमेम्बर फॉर अ लॉन्गर टाइम. और फिर भी जब रिवाइज करना होता है ना, जब 2 महीने के बाद भूल गए, एक बार याद करना है, तो क्विकली यू, तो तुमको आलस नहीं लगेगा, क्विकली यू विल टर्न द पेजेस और वो 4-5 बुलेट पॉइंट्स है उसको याद करोगे. जैसे अभी 4 पॉइंट लिखे, तो देखो यहाँ पे लिखा है ना आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम. क्या इससे समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें इसका इलैबोरेट करोगे तो क्या होगा? समझ में आ रहा है ना? तो और अगर इसके सामने ही तुम एक पैराग्राफ लिख लोगे, फिर दूसरे के सामने, तो इट विल बिकम अ वेरी लेंथी आंसर टू रिमेम्बर. और इतना सारा अभी आगे थियोरीज, प्रिंसिपल्स वगैरह वगैरह आपको पढ़ना है, वो वैसा पढ़ने का तरीका नहीं होता है कि कॉपी भर भर के पढ़े. पीजी के बच्चे वैसे नोट्स नहीं बनाते. चलो let's get into the details. Identifying the problem. Problem kab aati hai? When do we say that there's a problem? Jab hum jo expected result hai, jo desired result hai, wo we are not getting that. Theek hai? When the result that we want to get, we are not getting that result, तब हम बोलेंगे कि ये एक problem है. Okay? So, किसी भी problem को, decision को लेने के लिए, before you take any decision, you need to find out the problem. The diagnosis of problem is very important. Did I give you this example or not? But I think OD पढ़ा रहे थे हम BBM third year में, तो वहाँ पर I told them. So I'll explain this to you also. और आप बताइए, इसकी थोड़ी understanding होगी आपको. Suppose we get fever. Fever आया और body temperature raise हुआ. तो आपको ये तो समझ में आया कि this is an abnormal condition. फीवर आना का मतलब है कि देयर समथिंग नॉट राइट विद योर बॉडी. ठीक है, पर ये कॉज है या सिम्टम है किसी प्रॉब्लम का? फीवर प्रॉब्लम है क्या? नो मैम. तो क्या प्रॉब्लम है? मैम ये सिम्टम, फीवर ही प्रॉब्लम है मैम. फीवर इज द प्रॉब्लम. ओके, एंड कॉज मे बी डिफरेंट. Because of may possible to cause by taking contaminated foods. ठीक है, किसी और का कोई अदर व्यू पॉइंट? टेम्परेचर रेज होना मैम. हाँ, टेम्परेचर रेज होना तो फीवर. अच्छा, तो तुम कह रहे हो कि फीवर प्रॉब्लम है, ये कह रहे हो? यस मैम. किसी और का कोई और अदर आंसर? आई एम सेइंग कि क्वेश्चन समझ लो पहले. हम कह रहे हैं कि सपोज किसी को फीवर आया, उसका बॉडी टेम्परेचर रेज हुआ. ठीक है, अब ये तो समझ में आ गई बात कि नॉर्मली तो किसी को बुखार होता नहीं है, तो अगर बुखार हुआ है तो कुछ प्रॉब्लम है. तो प्रॉब्लम है फीवर यहाँ प्रॉब्लम है कि फीवर यहाँ प्रॉब्लम का सिम्टम है? सोच के बोलो, एक मिनट लो, यू कैन थिंक. सोचने के बाद फीवर यहाँ मैम प्रॉब्लम का सिम्टम. ठीक है, फीवर अभी एट दैट टाइम कहा जाता है एक्सटर्नल फैक्टर्स के कारण, किसी को फीवर होता है तो आदमी डर जाता है.
कोविड तो नहीं हो गया, तो ये प्रॉब्लम के सिम्टम्स हो सकते हैं, क्योंकि आदमी को बहुत ना मैम हर बार आदमी बहुत सारा हो सकता है, फीवर होता हो नहीं होता हो, लेकिन एक्सटर्नल फैक्टर्स और जो वातावरण है उसे देखते हुए मैम कहा जा सकता है, जैसे कि और भी कई बीमारियां जिनमें फीवर होते हैं ना, फीवर सिम्टम हो सकता है मैम, क्योंकि उससे बहुत सारे बीमारी आने का टेंशन भी हो सकता है ना। ठीक, हाउ मेनी ऑफ यू से कि फीवर इज अ सिम्टम, रेज करो हैंड। फीवर को सिम्टम कितने लोग बता रहे हैं, हैंड रेज करो। ए ऐसे ही रेज करो यार, वो सब डालने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ठीक है। एंड हाउ मेनी ऑफ यू आर सेइंग कि फीवर, अजीत के साथ साथ जो अजीत ने आंसर किया है, अजीत के साथ कौन कौन है कि फीवर प्रॉब्लम है? आकृति, आकृति इज विद अजीत? Yes, ma'am. Okay. No. Fever is a symptom. और इसको सत्यम ने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया, थोड़ा पर्सनल टच दे दिया वो इस बात को कि मैम फीवर अगर कोविड आ जाएगा, मैम ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बट ही हैज एक्सप्लेन्ड इट वेरी प्रॉपरली। फीवर प्रॉब्लम कैसे होगा? प्रॉब्लम तो कुछ और है जिसका डायग्नोसिस तुमने किया ही नहीं। ये फीवर टाइफाइड भी, टाइफाइड की वजह से भी हो सकता है। ये फीवर एक सिंपल वायरल फीवर भी हो सकता है। ये फीवर ओमिक्रॉन की वजह से भी हो सकता है। ये फीवर किसी और के कैंसर की वजह से भी, अगर बॉडी में तुम्हारा एंटीबॉडीज का कुछ डिस्टरबेंस है तो उसका मैनिफेस्टेशन है। मैम अगर थोड़े से टेंस्ड हो जाते हैं तो उस वजह से भी, टीबी भी होता है मैम। हाँ हाँ, बहुत कुछ होता है। कहने का मतलब ये है कि फीवर इज अ सिम्टम ऑफ द प्रॉब्लम। अब तुम ये सोचो आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम बता रहे हैं हम लोग ये वाला पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं। अब तुम ये सोचो कि मान लो कि ये सिर्फ जस्ट इमेजिन, वो वाला एपिसोड खत्म हो गया। ओके, कि फीवर सिम्टम है कि प्रॉब्लम है, फीवर इज अ सिम्टम। सेकंड थिंग इज, ये इमेजिन कीजिए कि ये सिर्फ एक वायरल फीवर है, कि सिर्फ एक वायरल फीवर है जो दो तीन दिन में पैरासिटामोल खा के ठीक हो जाएगा। ओके, तुमने लंबा चौड़ा लिफाफा कर दिया इसके लिए, ठीक है, एडमिट हो गए, 5,000 का टेस्ट करवा लिया, ये करवा लिया, वो करवा लिया, ऑर्गेनाइजेशन से छुट्टी ले ली, एंड इट वाज जस्ट अ सिंपल फीवर ऑफ 2 days। या तुम बहुत हैरिस थे, परेशान थे, सो इट जस्ट मैनिफेस्टेड इन द फॉर्म ऑफ फीवर फ्रॉम योर बॉडी। क्या उसके लिए इतना रिसोर्सेस खर्च करने की जरूरत थी, ये बताओ? Yes, ma'am. Yes, no, ma'am. No. No, ma'am. No. Don't ma'am. Ma'am, हमको पता कैसे चला कि हमको कैसे हो गया था वायरल फीवर? अगर टेस्ट नहीं करवाएंगे तो? बता रहे हैं। तुम सुनो, इसके लिए तो बता रहे हैं, इसको डिटेल डिस्कस करते हैं। तुमने इसका लंबा चौड़ा लिफाफा कर दिया। You wasted all the resources, both in terms of time and efforts and money, all three forms. इसके लिए एक सिंपल, जैसे डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं कि आप 2-3 दिन वेट कीजिए, राइट? 2-3 दिन आप वेट कीजिए, अगर फीवर सबसाइड नहीं करता है देन यू गेट इट टेस्टेड। यही होता है ना? सो इनिशियली ही आपको इतना लंबा चौड़ा काम करने की जरूरत नहीं थी। मे बी कहने का मतलब ऑर्गेनाइजेशन में कुछ प्रॉब्लम्स आपको दिख रही हैं। हो सकता है कि आप प्रॉब्लम तरीके से आइडेंटिफाई कर ही नहीं पा रहे हो। दिस इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट स्टेप ऑफ डिसीजन मेकिंग। यू आर नॉट एबल, व्हेन यू आर नॉट एबल टू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम ओनली, तो आप रेस्ट ऑफ द स्टेप्स कैसे कैरी आउट करेंगे? एंड मे बी जो आपको दिख रहा हो ऑर्गेनाइजेशन में प्रॉब्लम, वो एक्चुअल प्रॉब्लम ना हो। That would be just manifestation of the real problem that you are not diagnosing. समझ में आई बात? इसीलिए identification of problem या diagnosis of problem is the first and foremost step of rational decision making model. कि आप उसके root cause पे जाइए कि what is the problem. Understood? Otherwise, आप बहुत सारा टाइम, बहुत एफर्ट्स, बहुत सारा कॉस्ट बर्बाद कर देंगे। ठीक है, समझ में आया? Now,
हाउ वुड यू आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, इसका भी डिटेल्स दिया हुआ है. देयर आर थ्री वेज, मोस्टली थ्री वेज ऑफ आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम. फॉर एग्जाम्पल, हिस्टोरिकल क्यूज, राइट डाउन द थ्री पॉइंट्स, ये लिख लो. उसी के आगे बुलेट पॉइंट्स डाल करके लिख लो प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन कैसे होता है. पॉइंट नंबर वन, हिस्टोरिकल क्यूज. हिस्टोरिकल के बाद क्या खुली मैं? Q-C-U-E-S. Historical cues. Second, planning. Second is planning. Third, perception of others. Okay. Historical cues. Yani, suppose your organization has been doing really well. ये आपके organization का pattern ही है. आपके organization का ये pattern है कि जैसे electronics product जैसी चीजें आपने देखी होंगी कि दिवाली के time पे और जो products होता है इसका sale बहुत बढ़ जाता है. बढ़ता है ना दिवाली के टाइम पे. एवरीवन वांट्स टू बाय अ न्यू फ्रिज. एक बहाना होता है, एक हमारे इंडियन कल्चर में भी है कि धनतेरस के टाइम पे कोई नई चीज खरीदते हैं. यू नो, टैपिंग द कल्चर, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, ये सब बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है. तो हिस्टोरिकल क्यूज, यानी सपोज करो कि कोई कंपनी ये सोचती है कि प्रॉब्लम कैसे आया. जैसे कि दिवाली के टाइम पे लास्ट ईयर हमारा सेल्स इतना था और इस साल दिवाली के टाइम पे हमारा सेल्स उतना नहीं है. द सेल्स हैव ड्रॉप्ड. दिस मींस देयर इज अ प्रॉब्लम. आप ज्यादा या तो एडवर्टाइजमेंट नहीं कर पाए, और यू कुडंट कम अप विद ऑफर, और योर मार्केटिंग स्ट्रेटजी वाज नॉट गुड, और योर सेल्समैनशिप वाज नॉट गुड, और योर प्राइस हैड टू बी रिवाइज्ड. बहुत सारा फैक्टर. तो ये प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हुआ इस तरीके से कि लास्ट दिवाली में आपकी सेल्स इतनी थी, यू वर बूमिंग, एंड दिस दिवाली योर सेल्स हैज ड्रॉप्ड. सो दिस इज अ प्रॉब्लम. तो हिस्ट्री, यानी पहले क्या हुआ उसका रेफरेंस लेके हम बोल सकते हैं कि ये एक प्रॉब्लम है. सेल्स का क्वार्टर वन में सेल्स इतना था, इस साल क्वार्टर वन में सेल्स ड्रॉप करके, दिस इज अ प्रॉब्लम. ठीक है. द सेकेंड इज This is a problem. तो यहाँ पे इस तरीके से भी problem identify किया जाता है. Next is planning. Planning क्या होता है? Planning is very systematic. अब planning से भी हम problems identify करने में helpful होते हैं, helpful होता है ये. Planning में forecasting भी आता है और आप आगे पढ़ेंगे भी. Forecasting में बहुत सारा methods है, progression वगैरह भी है. ठीक है. तो ये सारे मेथड्स को यूज किया जाता है ये प्रिडिक्ट करने में कि फ्यूचर में आपको किस तरीके का प्रॉब्लम आ सकता है और किस तरीके से उसको डील किया जाता है. इवन इन व्हेन यू डिजाइन एचआर मॉडल, किसी ऑर्गेनाइजेशन को कितना रिक्रूटमेंट करना है, अभी उसके पास कितने एम्प्लॉयज हैं और पांच साल के बाद उसके पास कितने एम्प्लॉयज बचेंगे, ये सब एक मॉडल के थ्रू होता है जिसमें बहुत सारा फोरकास्टिंग और स्टेटिस्टिक्स लगता है. जैसे एमपीपी वगैरह भी जब बनाया जाता है, मैन पावर प्लानिंग, तो उसमें मॉडल्स होता है, इकोनोमेट्रिक मॉडल एंड ऑल दैट. तो उसमें भी प्लानिंग का यूज होता है, फोरकास्टिंग मेथड. बहुत सारी चीजें, डिमांड सप्लाई को भी फोरकास्ट किया जाता है. तो दिस इज ऑल्सो अ, तो ये नॉन प्रोग्राम डिसीजन में, नॉन प्रोग्राम, नो, दिस इज अ रैशनल डिसीजन मेकिंग मॉडल. ये बिलीव करती है कि यू हैव, दिस कैन बी यूज्ड इन नॉन प्रोग्राम्ड ऑल्सो. लेकिन नॉन प्रोग्राम्ड को, अब नॉन प्रोग्राम्ड का भी तो कोई बेसिस होता है ना. आपका इंट्यूशन काम कर रहा है, सब्जेक्टिव जजमेंट कर रहा है, काम कर रहा है, बट देयर हैज टू बी अ फाउंडेशन फॉर इवन द नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजंस, राइट. सो इट डिपेंड्स ऑन द कंडीशन कि किस समय क्या यूज हो रहा है. दिस इज इन जनरल अ
model of decision making. Okay, so programming, sorry, planning. The third is perception of others. देखो, perception of others service sector में बहुत important हो गया है अभी. जैसे कि if you go to a good restaurant, okay, say for example you have visited, suppose करो देखो summer vacations के time पे शिमला मनाली एंड ऑल दीज प्लेसेस आर थ्रॉन्ग्ड बाय पीपल राइट टूरिस्ट बहुत ज्यादा जाते हैं तो वहां पे बहुत सारे बड़े और छोटे होटल्स हैं उनमें अटैच्ड रेस्टोरेंट है सम होटल्स आर लाइक रियली गुड तो आप जब वहां पे खाना खा के निकलेंगे तो दे विल गिव यू अ फीडबैक फॉर्म ठीक है एक फीडबैक फॉर्म वो आपको एम आई ऑडिबल आवाज आ रही है बहुत सारा कॉलम होता है जैसे कि हाउ क्विक वॉज द सर्विस हाउ वॉज द फूड हाउ वॉज द स्टाफ बिहेवियर हाउ वॉज द क्लिनलीनेस और अभी एक नया ऐड किया हुआ है डिड इट फॉलो द कोविड प्रोटोकॉल्स और नॉट मास्क पहना था कि नहीं एंड ऑल दैट सपोज करो एक जनरल ट्रेंड बन गया है कि उस और रेस्टोरेंट का खाना तो बहुत टेस्टी है पर दे डिलीवर इट रियली लेट बहुत टाइम लगा देते हैं तो फिर वो रेस्टोरेंट में अगर एक दिन में 100 लोग विजिट करते हैं और 100 में से 60 लोग ये मेंशन कर रहे हैं कि खाना लेट आ रहा है उस कॉलम में टिक कर रहे हैं तो क्या ये खाना लेट आ रहा है ये तुम्हारा परसेप्शन है उस होटल के बारे में क्या ये एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने का मेथड नहीं हो सकता है मेथड हो सकता है दिस कैन बी ट्रीटेड एज अ दिस कैन बी ट्रीटेड एज अ प्रॉब्लम ये एक प्रॉब्लम है तो दिस वे परसेप्शन ऑफ अदर्स यानी दूसरों के परसेप्शन से भी प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किया जाता है और सर्विस सेक्टर में ये काफी यूज हो रहा है फीडबैक तो मैम इसी बेसिस पे लिया जाता है ना कि प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाइज होते तो फीडबैक थ्रू रिफॉर्म्स करते रिपीट करो फिर से ठीक से जस्ट लाइक दैट कि फीडबैक्स वगैरह जो लेते हैं जो डिले हो गया तो वो फीडबैक्स में देते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग टू द रिफॉर्म्स में किया जाता है ना प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई एग्जैक्टली दिस इज व्हाट वी आर डिस्कसिंग कि वो क्या जैसे फॉर एग्जांपल पटना में बारबेक्यू नेशंस है ना पटना वन मॉल में सो इफ यू अरेंज योर बर्थडे और योर एनिवर्सरी और एनी अदर फंक्शन वहां पे आप जब करते हैं तो फिर वो एक दिन बाद उसका एक सेंट्रलाइज सिस्टम है उस जो भी है उसका सेंट्रलाइज सिस्टम से फिर दे विल कॉल यू दे विल कॉल यू एंड दे वुड रिक्वेस्ट यू टू स्पेयर सम टाइम फॉर रेटिंग देम तो वो अलग अलग पूछेंगे स्टाफ की सर्विस कैसी थी खाना कैसा था मास्क पहना था कि नहीं ग्लव्स पहना था कि नहीं एंड ऑल ऑफ दैट अब अगर कॉमनली सब ने ये बोल दिया नहीं मास्क नहीं पहना था नहीं सैनिटाइजर कहीं यूज नहीं किया गया था हमें जाने के टाइम पे सैनिटाइजर नहीं दिया गया कोई कोविड प्रोटोकॉल नहीं था कोई डिस्टेंस नहीं अगर ये कॉमन प्रॉब्लम आ रहा है दिस मीन्स द बारबेक्यू नेशंस ऑफ पटना हैज अ प्रॉब्लम ऑफ नॉट कॉम्प्लाइंग विद द कोविड नॉर्म्स समझ में आया तो दिस इज परसेप्शन बाय अदर्स ठीक है आइडेंटिफाइंग प्रॉब्लम समझ में आया Let's move. Yeah, yes, ma'am. Okay. समझ में आया. Let's move to the next point, which is generating alternatives. तुमने problem identify कर लिया. कि यहाँ पटना के barbecue nations में COVID protocol follow नहीं किया जा रहा है. अब तुम alternative ढूंढोगे. क्यों ढूंढोगे? Alternative इसलिए ढूंढोगे कि problem solve करना है तुमको. कौन सी alternative का आउटकम सबसे अच्छा होगा ये डिसाइड करने के लिए आपको एक दो ऑल्टरनेटिव निकाल के लाना पड़ेगा लाइक यू कैन थिंक ऑफ एन ऑल्टरनेटिव क्या हम ये स्टाफ चेंज कर दें रिपीटेडली बोलने के बाद भी फॉलो नहीं किया जा रहा है क्या बारबेक्यू नेशंस पटना का जो मैनेजमेंट है एक्सक्लूसिवली जो पटना का मैनेजमेंट है उसको और टाइट सुपरविजन चाहिए क्या उनको किसी तरीके का रेप्रमेंड चाहिए क्या उनको किसी तरीके का रिमाइंडर नोटिस चाहिए कि यू हैव टू फॉलो इट क्या उन स्टाफ को फिर से ट्रेनिंग की जरूरत है ठीक
क्या ट्रेनिंग करने से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा. लाइकवाइज वी जेनरेट ऑल्टरनेटिव्स, वी जेनरेट डिफरेंट चॉइसेस फॉर टेकिंग डिसीजन. ओके, हर ऑल्टरनेटिव को जब हम डिसाइड करते हैं, कंसिडर करते हैं, तो हर ऑल्टरनेटिव का एक हर ऑल्टरनेटिव का एक पॉसिबल आउटकम भी इमेजिन करते हैं उसके साथ ही, राइट? कि अगर ये डिसीजन ये ऑल्टरनेटिव के साथ हम प्रोसीड करेंगे तो ये पॉसिबल आउटकम हो सकता है. अंडरस्टूड? कम टू द थर्ड पॉइंट. सी ऑल्सो दिस जो जेनरेटिंग ऑल्टरनेटिव्स है, ये हमने इतना शॉर्ट में डिस्कस कर लिया यहाँ पे कि ऐसा कर लेंगे वैसा कर लेंगे. जब ऑर्गेनाइजेशन के रेफरेंस में बात होती है तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है और ये दिस कॉल्स फॉर द मोस्ट क्रिएटिव पार्ट ऑफ द डिसीजन मेकिंग. ऑल्टरनेटिव्स जेनरेट करना इज नॉट एन इजी थिंग. दिस इज मैम जेनरेटिंग ये जो है अल्टरनेटिव्स का थोड़ा क्लियर नहीं हो पा रहा है इसका एक्चुअली. जेनरेटिंग ऑल्टरनेटिव्स का क्या मतलब है? तुम पहले ये बताओ ऑल्टरनेटिव्स का क्या मतलब होता है? जो प्रायोरिटी के अलावा जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं मे बी. प्रायोरिटी के अलावा नहीं, प्रायोरिटी तुमने डिसाइड कैसे किया? तुमने प्रायोरिटी तो डिसाइड नहीं. अच्छा मान लो कि तुमको यहां से जाना है मुजफ्फरपुर. छोटा सा एग्जांपल ले लो, यहां से मुजफ्फरपुर जाना. तो जेनरेटिंग ऑल्टरनेटिव्स का क्या मतलब है? तुम डिसाइड करोगे कि बाइक से ही चले जाए, तो तुम डिसाइड करोगे कि अच्छा अच्छा संडे को कार जा रही है पटना से तो हम उसके साथ चले जाएंगे, एक दिन वेट कर लेते हैं, ज्यादा कंफर्टेबल राइड होगी. या तुम ये डिसाइड करोगे कि मुजफ्फरपुर के लिए तुम बस ले लो, ठीक है, ये डिसाइड कर लोगे. या फिर तुम वेट करोगे कि नहीं नहीं एक फैमिली ट्रिप है, जा रही है एक फैमिली, हम उसके इस तरीके से ऑल्टरनेटिव निकाला जाता है. अब तुमने ऑल्टरनेटिव अपने मन से नहीं निकाला है, हर ऑल्टरनेटिव का प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस किया जाएगा. तुम डिसाइड करोगे कि बाइक से जाओगे तो तुम इंडिपेंडेंट रहोगे, अपना काम तुम फटाफट करके वापस भी आ सकते हो. बस से जाओगे तो तुम्हारा थोड़ा सा टाइम किल होगा, द बस विल गो ऑन इट्स ओन टाइम, ठीक है. कार से जाओगे तो तुमको लगेगा कि अगर तुम्हारे पास एक दिन का वैल्यू नहीं है, मान लो कि तुमको उस दिन का, ठीक है, तुम स्पेयर हो, तुमको कोई काम नहीं है, तो मे भी तुमको लगेगा मैं तो लीजर हूँ, कोई काम नहीं है, तो नेक्स्ट डे हम चले जाएंगे, एक गाड़ी जा ही रही है पटना से, तो उस केस में क्या होगा, तुम्हारा पैसा भी बचेगा और कार की राइड विल बी मोर कंफर्टेबल देन बाइक राइड, ठीक है. वो कार सेम डे वापस भी आ रही है तो तुम सोचोगे कि मेरा पैसा भी बचेगा, टाइम भी बचेगा, एक दिन का कोई प्रॉब्लम नहीं है, लीजर है. ऑल्टरनेटिव का मतलब समझ में आया? यस मैम. जेनरेटिंग ऑल्टरनेटिव्स में प्रायोरिटी डिसाइड नहीं होती है, जेनरेटिंग ऑल्टरनेटिव्स में सिर्फ ऑल्टरनेटिव्स डिसाइड होता है. जो इसका नेक्स्ट स्टेप है वो है सिलेक्शन ऑफ ऑल्टरनेटिव्स. नाउ आई एम जस्ट टेलिंग यू कि ये जो ऑल्टरनेटिव्स जेनरेट होता है दिस इज नॉट एज सिंपल एज ये कार और बाइक वाला एग्जाम्पल, ठीक है. जब ऑर्गेनाइजेशन में ऑल्टरनेटिव डिसाइड होता है देन दिस इज really a very analytical process. बहुत ज्यादा पैसा, बहुत ज्यादा टाइम, बहुत ज्यादा एफर्ट लगता है इस हर alternative को के pros and cons को decide करने में, क्योंकि आपका पूरा का पूरा कोई decision इसके ऊपर based होने वाला है. Understood, Ajit? Yes, ma'am, I got it. ठीक है, हम तुमसे पूछेंगे ये next class में. ओके मैम. चलो थर्ड इज सिलेक्टिंग द ऑल्टरनेटिव्स, ठीक. अब नाउ इन दिस स्टेज आप ऑल्टरनेटिव्स सिलेक्ट करते हैं, तो तुम बताओ अजीत कि इस स्टेप में तुम सिलेक्ट कैसे करोगे? मैम इट्स डिपेंड ऑन द प्रोज एंड कॉन्स इन केस ऑफ द कंफर्टेबिलिटी. In like that, in case I thought that I have need to save my time, so I will go for the bike. चलो समझ में आ गया तुमको. Yes ma'am. समझ में आ गया तुमको. और उसमें भी तुमको ये decide करना है कि तुम्हारा comfort तुम्हारे time से बड़ा है कि नहीं. Understood?
जब हमारी yes, जब हम लोगों को कोई किसी चीज की इमरजेंसी होती है या बहुत क्रिटिकल हॉस्पिटल में कोई एडमिट है, डू वी लुक फॉर कंफर्ट? नो, देन टाइम इज इम्पोर्टेंट. तो उसी तरीके से कुछ डिसीजन मेकिंग में यू नीड टू अंडरस्टैंड कि क्या ज्यादा इम्पोर्टेंट है. नाउ सिलेक्टिंग द ऑल्टरनेटिव्स. ऑल्टरनेटिव्स जब सिलेक्ट किया जाता है तो क्या होता है, वी असाइन वैल्यू टू ईच एंड एवरी ऑल्टरनेटिव. हर ऑल्टरनेटिव को हम वैल्यू असाइन करते हैं एंड देन वी डिसाइड कि विच ऑल्टरनेटिव कम्स अप विद द ग्रेटेस्ट यूटिलिटी. समझ में आया? मैम एक बार फिर से रिपीट कीजिएगा. मैम क्या बोले? विच, जैसे तुमने चार ऑल्टरनेटिव डिसाइड किया. Yes, अब हम इस चारों ऑल्टरनेटिव को अलग अलग वैल्यू असाइन करते हैं. ठीक है, वैल्यू असाइन करते हैं इन द सेंस कि किस ऑल्टरनेटिव से हमको मैक्सिमम आउटकम मिलेगा. ठीक है, और ये जो वैल्यू असाइनिंग है, दिस इज नॉट एन इजी टास्क. ये कोई सिंपल टास्क नहीं है. बहुत माता पची इसमें भी होती है, क्योंकि आप ये समझ सकते हैं कि अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन को एक नया प्लांट खोलना है और उसके लिए डिसीजन लेना है, तो ये इतना आसान तो नहीं हो सकता है ऑल्टरनेटिव्स का वैल्यू असाइन करना. सो दिस अगेन कॉल्स फॉर एन एनालिटिकल प्रोसेस. ओके, ओके. एंड फाइनली वी हैव इम्प्लीमेंटेशन एंड इफेक्टिवनेस. सो दिस इज द लास्ट पॉइंट, दिस वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, जितना अभी क्लास में पढ़ाया उसको एक बार रीडिंग डाल के आइएगा. ओके मैम, एक मिनट ऑफ द रिकॉर्ड बात करिएगा. मैम एक डाउट था. हाँ बोलो.